إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. پچھلی مرتبہ بیت عقبہ اولا پہلی بیت عقبہ پہ گفتگو ہوئی تھی. یہ بتایا گیا تھا کہ سب سے پہلے مدینے کے 6 آدمی گھاٹی میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات فرمائی 11 نبوت میں. یہ 6 لوگ مدینہ گئے, یہ عزم لے کر, یہ ارادہ لے کر, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ لے کر کہ ہم مکہ سے اسلام کو قبول کر کے مدینہ جا رہے ہیں, مدینے میں ہم آپ کی رسالت کی تبلیغ کریں گے, دین کی تبلیغ کریں گے, اسلام کی تبلیغ کریں گے. 6 لوگ 11 نبوت میں اسلام قبول کر کے مدینہ گئے. ان کے اسلام قبول کرنے کا صلہ اور نتیجہ یہ نکلا جب آنے والا سال آیا, اگلا سال آیا یعنی 12 نبوت, تو 12 آدمی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اسلام کو قبول کیا. پھر اس کے بعد نبوت کے 13 سال موسم حج میں یثرب کے 70 سے زیادہ آدمی مسلمان ہو کر حج کو ادا کرنے کے لیے مکہ المکرمہ آئے. سب سے پہلے 6 آدمی مسلمان ہوئے, مدینہ گئے, اسلام کی تبلیغ پیش کی, تو 12 لوگ مسلمان ہو کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. پھر یہ 12 لوگ جب مدینہ گئے تو 13 نبوت میں 12 گئے اور جناب محمد رسول اللہ کے پاس کتنے آئے؟ 70 سے زیادہ لوگ مسلمان ہو کر یا مسلمان ہونے کے لیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے. اسے آپ اندازہ لگائیے گا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں قائدانہ صلاحیتیں کتنی موجود تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی حکمت و دانائی کے ساتھ اسلام کی تبلیغ کی. اسی کا نتیجہ تھا کہ 13 نبوت میں 70 سے زیادہ آدمی حج کو ادا کرنے کے لیے مکہ مکرمہ آئے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. یہ کیسا ہے؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں جاہلیت میں بھی لوگ حج ادا کیا کرتے تھے, تو مشرک حاجیوں کے ساتھ مل کر یہ لوگ مکہ المکرمہ آئے حج ادا کرنے کی غرض سے. جب یہ راستے میں تھے یا پھر مکہ المکرمہ کے پاس تھے, یثرب ہی میں تھے یا پھر راستے میں تھے, یہ لوگ ایک دوسرے سے سوال کرنے لگے. کون کون؟ مسلمان. 70 سے جو زیادہ مسلمان تھے یہ آپس میں گفت و شنید کرنے لگے, سوالات کرنے لگے, ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ بھائی آخر ہم کب تک جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو در در کی ٹھوکریں کھانے کے لیے مکہ میں چھوڑیں, کیوں نہ ہم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے لے کر مدینے کے لیے نکل جائیں. کتنی بہترین سوچ سوچ کر آ رہے تھے مدینے کے لوگ, یثرب کے لوگ, یثرب کے باشندے. تو لہذا جب یہ مکہ المکرمہ آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرتے رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے در پردہ خفیہ طور پر گفتگو ہوتی رہی, ربط رہا, سلسلہ جاری رہا. بالآخر ان دونوں کے درمیان یہ اتفاق ہوا کہ ذی الحجہ کے ایام تشریق کے درمیانی دن یعنی 12 ذی الحجہ کو رات میں جمرائے عقبہ کے پاس, گھاٹی کے پاس ایک میٹنگ منعقد ہوگی, ایک اجتماع عام ہوگا رات کی تاریکی میں خفیہ طور پر, لہذا یہ بات کسی کو معلوم نہیں ہونی چاہیے. حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ حسب دستور کے مطابق, واقعے کے مطابق اس رات اپنی قوم کے ہمراہ اپنے اپنے ڈیروں میں سو گئے.
लेकिन जब रात की रात इंतहा को पहुंच चुकी तो हम लोग अपने डेरों से निकल निकल कर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस तरह चुपके चुपके गए जैसे चिड़िया अपने घोंसले से सुकड़ कर निकलती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगु हुई कि हम लोग 12 ज़िलहिज्जा रात की तारीकी में खुफिया तौर पर इज्तिमा करेंगे, मीटिंग करेंगे। इसी मीटिंग में जाने के लिए हजरत काफ फरमा रहे हैं 12 ज़िलहिज्जा की रात में हम लोग अपने डेरों से चुपके चुपके दबक दबक कर निकल कर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इस तरह हाजिर हुए जिस तरह चिड़िया सुकड़ कर अपने घोंसले से निकलती है। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लोग जमा हुए, मुसलमान जमा हुए अकबा में। उस वक्त मुसलमानों की तादाद 75 थी, 75, उसमें 73 मर्द और 2 औरतें थी। काब रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं हम सब घाटी में जमा होकर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करने लगे। आखिर वो लम्हा आ गया जिस लम्हे के हम शदीद मुंतजिर थे, यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार के लिए मुंतजिर थे, वो लम्हा आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकाबा में घाटी के पास आ गए, हमसे मुलाकात हुई। गौर फरमाएं कितनी बारीक बीनी से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां पर काम लिया, कितनी हिकमत और दनाई से अल्लाह के नबी ने काम लिया। क्योंकि लोग मक्का में आपको सता रहे थे, मक्का में आपको दीवाना मजनून कह रहे थे, मक्का में हर तरीके से इस्लाम को फैलने से रोक रहे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तबलीग से रोक रहे थे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तय किया कि मक्का के लोग रोकने वाले हैं, इसलिए हम रात की तारीकी में अकबा के पास इजलास मुनाकिद करेंगे, इज्तिमा करेंगे और वहां पर हम कुछ करारदाद मंजूर करेंगे, बैत लेंगे। जब तमाम लोग जमा हुए तो अल्लाह के नबी भी आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके चचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब भी थे, गरचे के ये अभी तक इस्लाम कबूल नहीं किए थे, मगर उन्होंने मुनासिब समझा, वो चाहते थे कि वो अपने भतीजे के मामले में मौजूद रहें, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में मौजूद रहें। गुफ्तगू शुरू हुई। सबसे पहले हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाहु तआला उन्होंने गुफ्तगू का आगाज किया, इधर से मदीने वाले और इधर से जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकबा की घाटी के पास जमा हुए हैं गुफ्तगू सुनीत करने के लिए, बातें करने के लिए, कुछ बैत लेने के लिए। अब्बास रजी अल्लाह तआला कहने लगे ऐ खजरज के लोगों, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत, उनका मकाम, उनका मर्तबा हमारी कौम के दरमियान जो है वो लोग आप जानते हैं। आपके अखलाक, आपका मर्तबा, आपके किरदार, आपकी हैसियत हमारे दरमियान जो मौजूद है वो आप बखूबी जानते हैं और हम लोग मोहम्मद के दुश्मन से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महफूज कर रखे हैं, हम अपनी हिफाजत में उनको ले रखे हैं और मोहम्मद अपनी कौम में, अपने शहर में बड़ी इज्जत, ताकत, खुवत और हिफाजत के अंदर मौजूद हैं। मगर अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा है कि वो मक्का छोड़कर मदीना जाएं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इसरार कर रहे हैं कि मक्का छोड़कर मदीना तुम्हारे साथ जाएं, हम मना कर रहे हैं लेकिन इसरार कर रहे हैं, हम तुम्हें कहते हैं अगर तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सही तौर पर ले जाकर उनकी हिफाजत कर सकोगे और उनके दुश्मनों से उनकी हिफाजत कर सकोगे तो तुम यहां से मक्का से मदीना ले जा सकते हो, और अगर तुम्हें ये अंदेशा हो, ये ख्याल हो और ये खतरा लाहिक हो कि तुम मोहम्मद को अपने साथ ले जाकर खौफ से मोहम्मद को तन्हा छोड़ देंगे, मोहम्मद से किनारा कश हो जाएंगे, मोहम्मद की हिफाजत ना कर सकेंगे और मोहम्मद के दुश्मनों से मोहम्मद की हिफाजत ना कर सकेंगे, हम तुम्हें कहते हैं तुम मोहम्मद को इसी मक्का में छोड़ो, हम मक्का में हिफाजत करने वाले हैं, मदीना ले जाने की जरूरत नहीं है। मदीने वाले, यसरिब वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना ले जाना चाह रहे हैं। क्यों?
इसलिए कि मक्का में आपको सताया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है, अबू लहब है, अबू जहल है, उनकी बीवियां हैं, लगातार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को सताया जा रहा है, आप पर कीचड़ फेंका जा रहा है, आप पर उजड़ी फेंकी जा रही है, आपके रास्ते में कांटे बिछाए जा रहे हैं, हर तरह से आपको तंग किया जा रहा है। लिहाजा मदीने के लोगों ने यह सोचा कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दर बदर भटक रहे हैं, परेशानी के आलम है, हम यूं ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशानी की हालत में मक्के में कैसे रख सकते हैं, कब तक छोड़ सकते हैं, लिहाजा ऐसा करेंगे हम मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से मदीने की तरफ ले जाएंगे, मदीने की तरफ लाएंगे। यही बातें हो रही है। जब हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला ने कहा कि अगर हिफाजत कर सकते हो तो ले जाओ, अगर ले जाकर वहां पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कनारा कश होना चाहते हो, ये अंदेशा हो कि तुम उनकी हिफाजत ना कर सकोगे, तो फिर तुम मोहम्मद को यहीं छोड़ो, हम देखने वाले हैं। हजरत काब कहते हैं कि हमने अब्बास रजी अल्लाह तआला से कहा कि जनाब हमने आपकी बात सुन ली, मान ली, फिर उसके बाद अल्लाह के नबी से यसरिब वाले गोया हुए कहने लगे, ऐ अल्लाह के नबी, ये अब्बास रजी अल्लाह तआला उन्होंने तो अपनी बात कह डाली, अब आप गुफ्तगु शुरू कीजिए, जो कहना है कहिए, जो अहदो पैमान लेना है ले लीजिए, हमें मंजूर है। फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले कुरान मजीद की तिलावत फरमाई। देखिए, कौम वालों को जब भी दावत और तबलीग दी जाएगी तो उसका आगाज तिलावत कलाम पाक से किया जाना चाहिए। अभी आपको आगे मालूम होगा, साहबा कराम ने जब कभी किसी के सामने इस्लाम की दीन की तबलीग पेश की तो सबसे पहले कुरान मजीद की तिलावत का अहतमाम किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यहाँ पर सबसे पहले कुरान मजीद की तिलावत की, अल्लाह ताला की तरफ दावत दी, इस्लाम की तबलीग की, इस्लाम की तरगीब दी, उसके बाद बैत हुई। बैत के दफात क्या है, हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला तफसील के साथ रिवायत किया है कि हजरत जाबिर का बयान है, हमने अर्ज किया अल्लाह के नबी से, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आप पर किस बात पर बैत करें। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये बैत हो रही है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, चुस्ती और सुस्ती हर हाल में बात सुनोगे, बात मानोगे, इताअत करोगे। देखिए, इताअत सबसे अहम चीज है, बड़ी चीज है। जब इताअत होती है तो बात के अदवार मराहिल बहुत आसान हो जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले उन्हें इताअत, समूह ताअत का हुक्म देते हुए फरमाया, चाहे सुस्ती हो या फिर सुस्ती हो, हर हालत में बात मानोगे, बात सुनोगे। दूसरी बात, तंगी और खुशहाली हर हाल में माल खर्च करोगे। और उस जमाने में इसका तकाजा था, चूंकि साहबा कराम अक्सर गरीब थे, उनके घरों में फाका कशी हुआ करती थी, और मुसलमानों को इस्लाम को तकवियत पहुंचाने के लिए माल का होना भी बहुत ज़रूरी था। आज हमारा आलम ऐसा है, अगर अल्लाह ताला हमें नहायत ही खुशहाल रखा हो तो तभी हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में खर्च करते हैं। देखें, एक बात गौर फरमाएं, सदका ये बहुत बड़ी चीज़ है, इससे गुनाह माफ़ हो जाते हैं, गुनाह झड़ जाते हैं, इसके बहुत सारे फजीलतें लगातार आप खुतबात जुमा में, दुरूस वगैरह में सुनते रहते हैं। आज हमारे दरमियान ये रवाज आम है कि अगर हम निहायत ही खुशहाल हैं तो अल्लाह की राह में खर्च करना मुनासिब समझते हैं, और गरीब ये समझते हैं कि हम अल्लाह की राह में क्या खर्च करेंगे, हमारे पास है ही नहीं। गलत है, आपके पास जितना है, जो कुछ है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में आप दे दीजिए, अल्लाह ताला उससे खुश हो जाएंगे। आपकी नीयतों को देखने वाले अल्लाह ताला, आपके आपके माल को अल्लाह ताला देखने वाले नहीं है। अगरचे आप खजूर का एक टुकड़ा ही अल्लाह की राह में दोगे तो तब भी अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें अजर से नवाजेंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इत्तकिन्नार, लोगो आग से बचो, वलो बिशिक्की तमरतिन, गरचे खजूर का आधा टुकड़ा क्यों ना हो। क्या मालूम हुआ इसे, सदके की अहमियत फजीलत कुरान और हदीस में बहुत बड़ी है। ये नहीं कि आपको 1 लाख रुपए देना जरूरी है, 10 लाख रुपए दीन के रास्ते में देना जरूरी है, ऐसा नहीं। आप गरीब हैं, ये अल्लाह का फजल है, कल कयामत के दिन आप सवाल से बच जाएंगे कि माल तुमने, हमने तुम्हें माल दिया था, कहां खर्च किया, इसके ताल्लुक से तो तुम बच जाओगे। अगर गरीब हैं
तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में अपनी इस्तेआत के हिसाब से 10 रुपये, 15 रुपये, 20 रुपये अल्लाह की राह में लुटा दीजिए, जो मुस्तहिक है उसको दे दीजिएगा, आपको फायदा होगा, नेकियां मिलेंगी, सवाब मिलेंगी। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, तंगी और खुशहाली में चाहे तुम गरीब हो, फकीर हो, अमीर हो, हर हाल में अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में माल खर्च करो। तीसरी चीज, भलाई का हुक्म दो और बुराई से लोगों को रोको। चौथी चीज, अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में उठ खड़े होगे और अल्लाह के मामले में किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह ना करोगे। और बैत की पांचवी चीज, जब मैं मक्का से मदीना तुम्हारे पास आ जाऊंगा तो तुम मेरी मदद उस तरह करोगे जिस तरह तुम अपने अपनी और अपनी बीवी बच्चों की, अपनी अहलो आयाल की मदद करते हो, उसी चीज से मेरी तुम मदद करोगे। अल्लाह अकबर। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई तो हजरत बर्रा रजी अल्लाह तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़ा और कहा, ऐ अल्लाह के नबी, उस जात की कसम जिसने आपको बरहक नबी बनाकर मबूस फरमाया है, बरहक नबी बनाकर दुनिया में भेजा है, हम यकीनन उस चीज से आपकी हिफाजत करेंगे जिस चीज से अपने जान की और अपने अहलो आयाल की हिफाजत करते हैं, लिहाजा ऐ अल्लाह के रसूल, आप हमसे बैत ले लीजिए, हम खुदा की कसम जंग के बेटे हैं और हथियार हमारा खिलौना है, और यही रिवायत हमारे बाप दादाओं से चली आ रही है, आप बैत ले लीजिए, हम अपनी जान के नजराने पर कुर्बान करेंगे, अपनी जान को कुर्बान, अपनी माल को कुर्बान, अपने इज्जत व करीब को कुर्बान, अपने बेटों को कुर्बान, हर चीज को कुर्बान करके हम आपकी हिफाजत करेंगे और करने के लिए तैयार हैं, आप बैत ले लीजिए, जिस तरह की भी बैत लेना चाहते ले लीजिए। हजरत काब रजी अल्लाह तआला कहते हैं कि बर्रा रजी अल्लाह तआला अभी ये बात कह रहे थे कि अल्लाह के नबी बैत ले लीजिए, हम जंग करने वाले हैं, ये हमारी रिवायत चली आ रही है, यानी हम तलवार रखने वाले ने तलवार उठाकर लड़ने वालों में से हैं, हिफाजत करने वालों में से। अभी ये बात हजरत बर्रा कह ही रहे थे, अबुल हैसम ने बात करते हुए कहा, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे और कुछ लोग यानी यहूदियों के दरमियान कुछ अहदो पैमान है, अब आप पर ईमान लाने के बाद, इस्लाम लाने के बाद, हमने जो अहदो पैमान यहूदों से किया था उसको तोड़ देंगे, फिर उसके बाद जब अल्लाह ताला आपको गलबा अता करेगा, कुव्वत अता करेगा, ताकत अता करेगा, कहीं ऐसा तो ना हो कि तुम हमको छोड़कर यसरिब वालों से कनारा कश होकर फिर वापस अपनी कौम मक्का पलट जाओ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाया और कहा, नहीं, बल्कि आप लोगों का खून मेरा खून, आप लोगों की बर्बादी मेरी बर्बादी, मैं आपसे हूं और मुझसे आप हैं, जिससे आप जंग करेंगे मैं उससे जंग करूंगा, जिससे आप सुलह करेंगे मैं उससे सुलह करूंगा। लिहाजा इब्ने इसहाक कहते हैं कि जब लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत करने के लिए तैयार हो गए तो अब्बास बिन उबादा खड़े हो गए और लोगों से फिर एक मर्तबा खिताब करने लगे, कहने लगे कि ऐ लोगो, देखो, तुम लोग जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाल कर मदीने की तरफ ले जा रहे हो और तुम इस बात की बैत कर रहे हो को किसी भी मामले में, किसी भी लम्हे में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत अपनी जान से ज्यादा करोगे, अपने बीवी बच्चों से ज्यादा करोगे। सोचो, गौर करो, फिक्र करो, तदब्बुर करो, क्योंकि इस बैत की सूरत में तुम्हारा माल तबाह हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इस बैत की सूरत में तुम्हारे मुअज्जज लोग, मुकर्रम लोग कत्ल किए जाएंगे। इस बैत की वजह से तुम्हें बहुत सारा नुकसान उठाना पड़ेगा, अभी सोच लो, और अगर तुमने सोच लिया है तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत कर लो। सब ने मिलकर कहा, हम माल की तबाही गवारा करते हैं, अपने मुअज्जज मुकर्रम लोगों के कत्ल की हम लोगों का कत्ल हमें गवारा है, हम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम मानेंगे, आप पर ईमान लाएंगे और किसी भी तरीके से हम आपके अहदो पैमान को नहीं तोड़ेंगे, हर तरह से आपकी हिफाजत करेंगे। लिहाजा बैत हो गई। जब बैत की तकमील हुई
तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तजवीज़ रखी कि 12 सरबरा मुंतखब कर लिए जाएं, जो अपनी अपनी कौम के नकीब हों और इस बैत की दफात पर अमल दर आमद के लिए अपनी कौम की तरफ से वही जिम्मेदार के मुकल्लफ हों। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब बैत मुकम्मल हो गई, ख़त्म हो गई, मुहादा हो चुका, तो इसकी भनक, इसका पता शैतान को लग चुका। शैतान को इस बैत के ताल्लुक से मालूम हुआ। अभी लोग बिकरने वाले थे, अपने अपने घरों को जाने वाले ही थे, बैत के बाद शैतान को इसका पता लग गया, चूंकि ये इनकेशाफ आखिरी लम्हात में हुआ था, लिहाजा इतना मौका ना था कि यह खबर छुपके से कुरैश के पास पहुंचाई जाए, इतना वक्त नहीं था। अगर पहुंचाई जाती ये खबर कि देखो यसरिब के लोग और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान खुफिया तौर पर बैत हो चुकी है, कुरैश के लोगों को मालूम होता तो फौरन उस जगह आकर वो हमला करते, बरसरे पैकार होते और उनको तह तह कर डालते, उनको खत्म कर डालते। इतना मौका भी ना था, लिहाजा इबलीस एक बड़े टेले पर चढ़ गया। उतना वक्त नहीं था कि जाकर जल्दी से कुरैश को पता लगा सके, कुरैश को बता सके। इबलीस एक टेले पर ऊंची जगह पर खड़ा हुआ, निहायत बुलंद आवाज से, जो शायद कभी उतनी बुलंद आवाज न सुनी गई हो, चीखने लगा, पुकारने लगा, खैमे वालों ये देखो मोहम्मद को, उस वक्त बद्दीन उसके साथ है और तुमसे लड़ने के लिए तैयार है, तुमसे लड़ने के लिए तुम्हारे खिलाफ बैत कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यसरिब वालों से जो मुसलमान हुए थे, ये इस घाटी का शैतान है। और शैतान से मुखातब होकर अल्लाह के नबी ने कहा, ओ अल्लाह के दुश्मन सुन, अब मैं तेरे लिए जल्द फारिग होने वाला हूं। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से फरमाया, जैसा कि शैतान ने ऐलान कर चुका है, इसलिए तुम अपने डेरों पर चले जाएं। इस शैतान की आवाज सुनकर अब्बास बिन उबादा ने फरमाया, उस जात की कसम जिसने आपको हक के साथ मबूस फरमाया है, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहें तो हम कल अहले मिना पर अपनी तलवारों के साथ टूट पड़े, अहले मिना के साथ लड़ाई झगड़ा करें, जंग करें, जिहाद करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, अभी हमें यह हुक्म नहीं दिया गया, जंग का हुक्म हमें नहीं दिया गया, बस इतना काम करो आप अपने डेरों में वापस चले जाओ। उसके बाद लोग अपने अपने डेरों में चले गए, यहां तक कि सुबह हो गई। सुबह जब हो गई, कुरैश को यह मालूम हुआ कि अकबा के पास यसरिब के कुछ लोग और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ बातों पर बैत कर चुके हैं। जैसे ही यह बात कुरैश को मालूम हुई, गम अलम शिद्दत की वजह से उनके अंदर कोहराम मच गया, उनके अंदर हैबत तारी हो गई। लिहाजा चंद रुआसाए कुरैश, कुरैश के सरदार यसरिब वालों के पास गए। हमने पहले बताया है यसरिब वालों के साथ ये 70 लोग मिलकर आए थे, यानी तादाद यसरिब वालों की बहुत बड़ी थी, उनमें 75 लोग मुसलमान थे। जैसे ही कुरैश को ये बात पता चली, ये लोग यसरिब वालों के पास आए और कहने लगे, ऐ यसरिब वालों, खजरज वालों, हमें मालूम हुआ है कि तुम्हारे खैमे के चंद लोग जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत कर चुके हैं और हमसे लड़ने के लिए हमारे खिलाफ बैत कर चुके हैं। आपको पता होना चाहिए, यसरिब वालों को भी, खजरज के लोगों को भी मालूम नहीं था कि यह बैत हो चुकी है। क्यों क्यों नहीं मालूम था? मक्का के लोग यसरिब वालों के पास गए, जाकर कहा कि हमें मालूम हुआ है तुम्हारे चंद लोग मोहम्मद के साथ मुआहदा तय किए हुए हैं और हमारे इस साहिब को, यानी मोहम्मद को, मक्का से निकालकर मदीना ले जाने वाले हैं। तो यसरिब वालों ने क्या कहा, मदीने वालों ने क्या कहा? मदीने वालों ने कहा कि ऐसी कुछ बात है ही नहीं, हमें तो मालूम ही नहीं है, ना ऐसी कोई वरादत वारिद हुई है, नमूदार हुई है, कोई वाकया पेश आया ही नहीं, क्यों नहीं मालूम था? यसरिब वालों को क्यों नहीं मालूम था, कोई बता सकते हैं? इसलिए कि रात की तारीकी में 12 जिलहिज्जा में
अकबा के पास, जमराए अकबा के पास इजलास मुनाकिद हुआ सिर्फ 75 लोगों के दरमियान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान, और बाकी लोगों को, बाकी यसरिब के लोगों को इसकी भनक लगी ही नहीं। मक्का वालों के पास, मक्का वाले यसरिब वालों के पास आए, कहा कि हमने इस तरह सुना है। यसरिब वाले खसम खा खा कर कहने लगे, इस तरह की कोई बात हम सरे से जानते नहीं और ना इस तरह की कोई बात हुई है, बैत की बात, मुआहदे की बात। लिहाजा ये लोग अब्दुल्ला बिन उबै बिन सलूल के पास गए, जाकर इसके ताल्लुक से इरशाद फरमाया तो अब्दुल्ला बिन सलूल ने कहा ये बातिल है, ऐसा हो ही नहीं सकता, और ये तो हो ही नहीं सकता कि मेरी कौम मुझे छोड़कर इस तरह का काम कर डाली, और अगर मैं मदीने में होता, यसरिब में होता, तो तब भी मेरी कौम ऐसा करने से पहले मेरा मशवरा लेती, मुझसे मशवरा तलब करती। लिहाजा इनके इनकार के बाद रुआसा ए मक्का वापस चले गए, ये यकीन करके कि जो बात, जो खबर पहुंची थी वो गलत खबर थी। लेकिन इसके साथ साथ इस खबर की तहकीक में रुआसाए मक्का लगातार रहे, बाद में बिलाखिर उन्हें मालूम हुआ जो खबर थी दर हकीकत वो खबर सही थी। जैसे ही मालूम हुआ कि ये खबर सही है, उन्होंने अपने घोड़े, अपने सवारों को यसरिब वालों के पीछे लगा दिया। उस वक्त उनको पता चला, जब यसरिब वाले मक्का से निकलकर यसरिब के लिए रवाना हुए थे, मदीने के लिए चल पड़े थे, उस वक्त मालूम हुआ, मौका हाथ से निकल चुका था। लिहाजा जैसे मालूम हुआ, घोड़ सवारों को उनके पीछे रवाना किया। तब तक ये लोग निकल चुके थे, लेकिन रास्ते में दो लोग मिले, साद बिन उबादा और मुनजिर रजी अल्लाह तआला। अमर को देख लिया और इन्हें जाकर पकड़ लिया। मुनजिर ज्यादा तेज रफ्तार साबित हुए, उनके चंगुल से बचकर निकल गए, और साद बिन उबादा पकड़े गए। बाद में ये भी मक्का वालों की वजह से छुड़ा लिए गए, इनको भी छोड़ दिया गया। तो मोहतरम हजरात, ये बैत अकबा, इसको दूसरी बैत अकबा कहा जाता है, और इसी को बैत अकबा कुबरा भी कहा जाता है। मिन जुमला दो बैत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई। एक बैत बैत उला, कितने अफराद पर मुश्तमिल था ये वफ्त? जी नहीं, 12 आदमियों पर मुश्तमिल था, माशाल्लाह। और फिर ये कौन सी नबूवत में, किस साल में हुई? सन 12 नबूवत में। और दूसरी बैत अकबा, जिसे बैत अकबा कुबरा कहा जाता है, ये कब हुई? 13 नबूवत में। और इसमें कुल कितने अफराद थे? 75 अफराद थे। तो लिहाजा ये बैत खत्म हुई, इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को हिजरत करने का हुक्म हुआ, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हिजरत करने का हुक्म हुआ। अब यहां से एक बड़ी जबरदस्त, शानदार, जानदार सीरत शुरू होने वाली है। उम्मीद है इंशाल्लाह जिस तरह आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का सबूत फराम करें, आइंदा हफ्तों में भी इसी तरह का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का सबूत फराहम करेंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हम तमाम को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।